गाइस आज हम लोग आए हैं ड्रिफ्ट कार से कार, तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अब अनबॉक्सिंग करने से पहले इसकी सब डिटेल देख लीजिए गाइस। ये है मोबाइल फ़ोन रिमोट, इसमें 1.24 RC ड्रिफ्ट रिटर्न्स भी दिए हैं और उसमें 2 स्कैनर भी दिए हैं। गाइस देखो यहाँ पे वार्निंग दिए हैं 3 ईयर से ज़्यादा बच्चे, 3 ईयर से कम ईयर वाले बच्चे नहीं चला सकते इसको। और यहाँ पे कुछ लिखा है और गाइस हमारा ये वाला मॉडल है। इसको खोलते हैं, यहाँ पे लिखा है ड्रिफ्ट कार। तो गाइस इसके कुछ ऐसी अच्छी पैकेजिंग भी है, हाथ क्वालिटी कार में। तो गाइस देखो ऐसा कुछ लुक देती है कार। और गाइस इसकी रिमोट ऐसी है, ये आगे करने के लिए, ये पीछे करने के लिए। और आप आगे कर ले इसको तो ब्रेक मारने गए तो इसे कर ले रहे हैं। और गाइस इसका ये ऐसे घूमते हैं। और गाइस ये यहाँ से चारों बंद होते हैं। तो गाइस देखो इसके अंदर कुछ चीज़ दिए हैं। गाइस देखो ये 4 यहाँ पे टायर दिए गए हैं ग्रिप वाले, कि अगर ग्रिप वाले टायर का मन नहीं है तो फिर ग्रिप वाले लगा दो। और ये दी इसकी चार्जिंग केबल, और ये दी गई है इसकी बैटरी, और ये कुछ सिग्नल देने के लिए, जैसे कार का एक्सीडेंट हुआ है तो फिर ब्रेक लेने के लिए ये सब दिए। गाइस यहाँ पे इसका ऑन और ऑफ बटन दिया है, यहाँ पे ऑफ दिए है, यहाँ पे ऑन दिए है। और गाइस ये प्लग है, इससे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये ऑन है, ये ऑफ है। और गाइस इसके नीचे बहुत अच्छे डिटेलिंग दी गई है। और इसका टायर गए, और इसका टायर है। और ये गाइस 4 व्हील ड्राइव है, इसका टायर घूमता भी है, 4 व्हील ड्राइव है गाइस। तो गाइस अब भी आप इसमें ये बैटरी लगाई है। तो गाइस चलो भी लगाते हैं। गाइस पहले आप इसको खोलेंगे। हाय गाइस अभी आप इसका स्क्रू निकालेंगे। तो गाइस देखो इस तरह से स्क्रू ड्राइवर से इसका ये जो है वो स्क्रू उसको खोलना पड़ता है। गाइस देखो इसको इस तरफ घुमाने गए। गाइस ये बहुत टाइट है, चलो खुल गया। गाइस देखो इसको ऐसे खोल रहे हैं। गाइस खुल गया, देखो खुल गया है। अब इसके अंदर आप उनको बैटरी लगाने के, आप इसमें बैटरी लगाई है। इसकी बैटरी को देखो गाइस, इसको अपन बना गाइस देखो, इसको अपन को ऐसे करना है, ऐसे लग गई इसकी बैटरी। गाइस इसको इसके अंदर फिट करते हैं और जल्दी से इसको इसका ढक्कन लगाते हैं।
और फिर आपको चला के दिखाएगी, फिर आपको उसका ग्रिप वाला टायर भी लगा के चला के दिखाएगी। तो गाइस अब इसका स्क्रू लगा के टाइट करेंगे। गाइस अभी टाइट कर लें। गाइस अभी टाइट हो चुके हैं। अभी हम इसको चला के दिखाते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये ऑन करने का पड़ा गया है, तो इसको अभी ऑन करते हैं। देखो इसका कुछ ऐसा लुक है। जैसे ही ऑन होती है इसका कुछ क्लियर नहीं दबाते तो ऐसे लाइट ब्लिंक करते हैं। और उस पर यहाँ पे स्टिकर नहीं लगे, ये सब स्टिकर से ये सब पेंट किए हैं। यहाँ पे स्पॉइलर दिया गया है इसका। और गाइस अभी अपन इसको चला के दिखाते हैं। अभी गाइस देखो इसकी रिमोट बंद है, इसे चल नहीं रही है। अभी आप इसमें सेल भी नहीं है, तो इसमें सेल डालेगी, फिर अभी इसको चलाएगी कार को। तो गाइस चलो अभी डालते हैं सेल। गाइस तो अभी आप इसमें सेल लगाएगी, तो चलो लगाते सेल। उसका पहले स्क्रू है, उससे ढक्कन खोलना करना है। तो गाइस चलो अभी लगाते हैं। अब लग गए, अब इसको बंद करना है। गाइस हमको चलो गाइस बंद हो गया। और गाइस अब इसको स्क्रू लगाएंगे। तो गाइस अभी आप इसको स्क्रू टाइट करेंगे। तो गाइस अभी आप इसको स्क्रू टाइट करेंगे। तो गाइस अभी मैं आपसे मिलता हूँ स्क्रू टाइट करने के बाद। ये गाड़ी को आप आराम से चलाइए, उसके ये सब पार्ट्स को भी देख लीजिए। इसमें स्क्रू लग गए। अब आप इसको चलाइए। तो अभी आप इसको चलाते हैं। तो आशु को मेरे को अभी कैमरा सेट करने दो। तो गाइस कोई अच्छी जगह मैं कैमरा सेट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो गाइस आपको अच्छे दिख रहे हैं ना। अब मैं आपको कार चला रही हूँ। देखिए कितना अच्छे भागती है। अब हम इसका टायर चेंज करेंगे। जैसे अभी अपन इसका टायर चेंज कर लें। पहले इसका प्लग ऑफ करते हैं अपन। अब इसका टायर चेंज करेंगे। गाइस रुको, और मेरे को कैमरा अच्छे से सेट करने दो। गाइस यार रुको यार, कैमरा सेट करता हूँ। गाइस रुको। गाइस देखो आपको दिख रहा है क्या? कमेंट में बताओ। और गाइस आप लोग कमेंट भेजा करो। गाइस देखो अभी आपने इसको स्क्रू खोल लिया है। इसको पकड़ के रखना पड़ता है इसके टायर को। अभी आपने इसका स्क्रू खोल लिया है।
अभी आपने इसका स्क्रू खोलते फिर आपको दिखाते कि ये कैसे हमने ग्रिप वाले टायर में चल दिए। तो गाइस अभी आपने इसका एक स्क्रू खोल दिए, इसका टायर निकाल के हम दूसरा लगाएंगे। आइए हम तो गाइस अभी हम टायर लगाएंगे। लग गया गाइस टायर, देखो। और गाइस अब अपन इसमें स्क्रू फिट करते हैं। तो गाइस रुको, मैं इसको दूसरा सेट करके फिर आपको दिखाता हूँ कि स्क्रू किस तरफ घुमाने हैं। तो गाइस स्क्रू ड्राइवर को इस तरफ घुमाने का वैसे एकदम टाइट हो गया ये। अब दूसरा टायर चेंज कर दिए। गाइस देखो इसका दूसरा टायर यहाँ है। गाइस देखो गाइस देखो, तो अपन इसका दूसरा टायर चेंज करने मतलब सेकंड। तो गाइस इसका स्क्रू निकल गया है, इसका टायर निकालते हैं और अब दूसरा लगाते हैं। तो गाइस अभी मैं स्क्रू को वापस से सेट करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि इसको वापस से टाइट कैसे करना है। गाइस देखो गाइस देखो ये वाला भी टाइट हो गया, दूसरा खोलेंगे। गाइस मैं चेंज करती क्योंकि गोल मेरे घर से इधर उधर जा रहा है। गाइस अभी आपने इसका टायर खोल दें। गाइस अभी इसका टायर खुल गया। अभी हम इसका टायर चेंज कर दें। अभी गाइस टायर में फिट कर दिया था। गाइस अभी इसका टायर फिट कर दिया। अभी इसकी सेट कर देंगे, अच्छे से। फिर अभी देखते हैं, देखो गाइस होगा गाइस। मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। गाइस ये आपने इसको आप ऑन किए। ये जो इसका ड्रिफ्ट मारता है, रास्ते के इस पर हल्की सी भी ग्रिप नहीं है, इसे ड्रिफ्ट मारते हैं। तो वैसे आखिरी वीडियो यहाँ पे एंड होती है, तब तक लिए बाय बाय।